हेलो गाइस, पप्पू इंजीनियरिंग वेलकम पनवेल। टू पप्पू सर इंजीनियरिंग ये पनवेल। देखिए 4 स्ट्रोक का हेड है, 4 स्ट्रोक ये रिक्शा का साफ हेड हो रहा है। है। ये ये गाइड मारने चेंज करने के लिए आया आया है। कॉम्प्रेसर इसका ये देखिए कैसा चले पप्पू गया था इंजीनियरिंग गाइड। पनवेल में काम तो होता है। इस टाइप से काम हो रहा है। पहले तो पूरी हेड ये की प्रेस साफ सफाई फिटिंग हम करी लोग गई, गाइड फिट फिर करते उसके हैं अंदर ताकि बाद में निकले गाइड नहीं। निकाली गई। तो ये गाइड प्रेस फिटिंग हुई और है। ये आप देख सकते हैं और उसकी ये रिमर अभी रिमरिंग हो रही करके है। उसकी वॉल की साइज़ बनाई उसके जा बाद रही में है। ये फिर शीट कटिंग मशीन होती पे है, काम फिर किया रैपिंग गया। होती है। फिर इस ये टाइप से पूरा इस प्रोसीजर टाइप से से पूरा काम होता प्रोसीजर है। गाइड चेंज करने पप्पू का होता इंजीनियरिंग है। पनवेल में आप कोई भी टू सारी व्हीलर गाड़ियों थ्री का व्हीलर आपके के गाइड हेड चेंज लाके करके मिल जाएंगे गाइड पप्पू अपनी इंजीनियरिंग चेंज करवा पनवेल में। सकते हो। आप देख सकते हैं किस टाइप से थैंक यू काम सर। हुआ है। थैंक यू।